मैं अदरक हूँ। मैं शरीर को गर्मी प्रदान करता हूँ और सर्दी को दूर करने में मदद करता हूँ। चाय या पानी में मेरा सेवन करने से गले की खराश को ठीक करता हूँ। मेरे छोटे टुकड़े को चाय में उबालकर पीने से लाभ होता है। और मैं तुलसी हूँ, कीटाणुओं से लड़ती हूँ और खांसी जुकाम को दूर रखती हूँ। मेरे पत्तों को पानी में उबालकर पीने से खांसी जुकाम पास नहीं आते। कुछ मेरे पत्तों को पानी में डालकर उबालें और फिर छान कर पिएं। और मैं हल्दी हूँ। मैं सूजन और इन्फेक्शन को कम करने में मदद करता हूँ। दूध में हल्दी मिलाकर पीने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। गर्म पानी गले और नाक को साफ रखकर जुकाम से बचाता है।